फ्रेंड्स, आज हमारे पास HP 1005 आया है और इसमें प्रॉब्लम देखिए क्या है। ये भयंकर हैमिंग की आवाज़ कर रहा है और ये जब इनिशियलाइज होता है उस समय बहुत तेज़ आवाज़ करता है। आइए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। आइए इसमें हम पावर देते हैं। आपने सुना कैसी आवाज़ दे रहा है, खतरनाक वाली आवाज़ आ रही है। आइए इस प्रिंटर को खोलते हैं और अपन देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। हम अपने प्रिंटर को खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है। तो पावर केबल को पहले अलग कर देंगे पीछे साइड से। ये इसके 3 नट, इनको खोल लेंगे आराम से। फ्रंट और ये सब पुराने बचे हैं 1005, नया मार्केट में ये प्रिंटर बचे नहीं। इनकी सबकी लाइफ अब पूरी हो चुकी है। 1005 का नया मॉडल आया, सब नॉन मैग्नेटिक वाला इसमें कीवर्ड लगता है। ऑर्डर इसका काटे बाहर निकालिए अपन। दोनों साइड का ढक्कन खोल लेंगे इस तरह से। देखिए ये स्कैनर केबल्स को आराम से निकाल लेंगे। इस साइड के पल्ले को निकाल लेंगे अपन। इसके स्कैनर्स को निकालेंगे बाहर। इसे दोनों साइड जो लॉक स्कैनर के बेस पे लगे रहते हैं, ये अलग करना पड़ता है। ये बीच में लॉक रहता है, इसको निकाल लेंगे इस तरह से। और ये स्कैनर हमारा अलग हो जाएगा, इसको उठा के अलग कर लेगा। ये बल्ला अलग हो जाएगा। इसको अलग कर लेंगे। अब देखिए अब ज़्यादा अपन को प्रॉब्लम अपने मोटर में है। यहाँ पे अपन को यहाँ तक प्रिंटर खोलना है पहले।
जहाँ से जो नट खोल रहा है वो वहीं पर लगाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखिए, जहाँ कहाँ से आप नट खोल रहे हैं, ये इसका ऊपर का ध्यान आ गया पूरा। अब हमें इस अपने मेन स्कैनर यूनिट को खोलना है और यहाँ पर ये मोटर लगी रहती है किनारे। अपने इस वाले जो इसका कवर रहता है इसको कैसे निकालना, देखिए यहाँ पे अंदर फंसा रहता है। पहले इसको यहाँ से अंदर प्रेस कर लेंगे इस साइड से, बाहर आ जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, हम पहले मोटर से अपना ये तार अलग कर लेंगे और आपको बताता हूँ, ज़्यादा कुछ खोलने की जरूरत नहीं है। मोटर के अंदर 2 नट लगे रहते हैं, उसके अंदर एक नट यहाँ है, इसको खोल लेंगे। ये आगे एक नट यहाँ ऊपर लगा हुआ है। ये अपना मोटर बाहर आ गया, देखिए आराम से। अब क्या है, इसकी हालत देखिए खराब। इसके अंदर हम दूसरा मोटर लगा देंगे। चलिए फ्रेंड्स, हम इसमें अब ये नई मोटर है, इसकी शाइनें देख लें आप। इसको आज हम इसमें फिट कर देंगे। वापस इसको हमें वैसे ही रख देना है और नट हमने जो निकाले थे इनको वापस कस देंगे अपन। नटों को अच्छे से थोड़ा
टाइट कर देना, जिससे कि ये पूरे प्रिंटर को अपना यही मोटर चलाती है। और हम इसको चेक करके दिखाएंगे आपको। चलिए, ये मोटर की कीवर्ड अपन इसमें लगा लेंगे वापस। अपन देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। इस प्रिंटर को हम पूरा कसे बिना भी चेक कर सकते हैं। इसके लिए हमें पावर देखें और ये जो सेंसर है इसको प्रेस करेंगे नीचे की तरफ, तो ये प्रिंटर अपना इनिशियलाइज हो जाएगा। आइए हम चेक करते हैं। देखिए, इसको यहाँ पे प्रेस करेंगे नीचे, ये प्रिंटर अपना इनिशियलाइज हो जाएगा। इसमें और भी कुछ प्रॉब्लम है मोटर के साथ साथ। ये जो यहाँ के पिकअप सेंसर, पिकअप का ये रोलर है, ये भी आवाज़ कर रहा है लगा। आवाज़ से यहीं से आ रही, मोटर से ही से आ रही। ये मोटर सही से काम नहीं कर रही, कुछ और ऐसे लग रहा है। मोटर ही आवाज़ कर रही है, मोटर में मज़ा नहीं आया अभी। इधर से ही आवाज़ आ रहा है मोटर से। चलिए अपन दूसरा मोटर लगा के देखते हैं। इसमें एक पीछे साइड को लॉक भी फंसा था, जिस कारण से ये प्रिंटर मोटर के साथ हमिंग कर रहा था। इसके हमने उस लॉक को सही कर दिया है। अब देखिए, मैं प्रिंटर आपको चेक कराता हूँ। अब प्रिंटर ये हमारा रनिंग कंडीशन में विदाउट हमिंग। अब हम इस प्रिंटर को अपने पूरा कस लेंगे। चलिए, पहले मैं इस कवर को लगा लेना अपन। यहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया, इनके लोगों को सीधा कर लेंगे पहले। कब टेढ़े हुए
इनके नटों को लगा लेंगे। फिर कवर लगाने के बाद कवर देख लीजिएगा प्रॉपरली लगाना चाहिए।
इसके अंदर के केबल्स को लगा लेंगे हम। चलिए हम भी प्रिंटर को चेक करते हैं। एक हम टेस्ट पेज देंगे इसमें। ओके, चलिए टेस्ट पेज निकलने लगा इससे। चलिए फ्रेंड्स, इसके अंदर जो हमें इनका एक बहुत प्रॉब्लम आया था उसको भी अपन ने शूट आउट कर लिया है। अब मैं आपको ये प्रिंटर चेक करके बताता हूँ। ओके, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।